हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे किचन में स्वागत है। आज हम आटे की रेसिपी लेके आए हैं जो कि बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। आपके साथ हम शेयर करेंगे। स्टार्ट करते हैं। आज हम कुछ अलग बनाएंगे, गेहूं के आटे का मीठा, जो कि आप नाश्ते में खा सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है। इसके लिए मैंने इस कटोरी से 2 कटोरी आटा लिया है और इसके साथ मैंने 1 कटोरी चीनी लिया है। ये मैंने रिफाइन लिया है, आप घी भी ले सकते हैं। और ये मैंने मीठा सोडा लिया है, तो इसमें हम डालेंगे। अभी आपको दिखाएंगे हम। अब इसमें हम चीनी डालेंगे जो हमने लिया था, और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। ठंडा पानी आपको डालना है। और इसको कुछ मिनट के लिए हम इसको ढक के रख देंगे। थोड़ा सा हमारा चीनी गल जाए, उसके बाद हम आटा गूँथेंगे। हमारा चीनी गला है कि नहीं, देखिए हमारी चीनी गल चुकी है बिल्कुल। अब इसको हम आटे में डाल के गूँथेंगे। इसको हम साइड में रख लेते हैं। अब आटे में हम थोड़ा सा मीठा सोडा ऐड करेंगे, जिससे हमारा सॉफ्ट बनेगा डो। उसके बाद इसमें हम 2 चम्मच रिफाइंड डालेंगे। अब इसको हम धीरे धीरे ऐसे करके मिलाएंगे अच्छे से, जब अच्छे से मिल जाए हमारा। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिलाना है। हमारा आटा अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसमें अब हम जो चीनी पानी में डाल के रखा था, उसको हम ऐड करेंगे धीरे धीरे। इसका एक डो तैयार करेंगे, सॉफ्ट डो। आपको ज़्यादा ना इसको गीला रखना है ना टाइट रखना है, मतलब अच्छा डो तैयार करना। इसको आप गुड़ में भी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। आप कभी भी जब मीठा मन करे, घर में आटा हो, घर के चीज़ों से बना सकते हैं। आपको बाहर से नहीं लाना पड़ेगा। घर में आटा और चीनी तो सबके यहाँ होता है, रिफाइन। कभी भी आप मन करे तो आप खा सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है, बच्चे हो या बड़े हो, सबको अच्छा लगता है। सिंपल डिश है, लेकिन खाने में बहुत अच्छा लगता है। इसमें हम थोड़ा सा और पानी ऐड करेंगे। देखिए हमारा अब डो रेडी हो चुका है। इसमें हल्का सा हम तेल डालेंगे, रिफाइन, हल्का सा बिल्कुल। अब इसको थोड़ा सा हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। डो मेरा रेडी हो चुका है। अब इसको हम 10-15 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। उसके बाद इसका हम रेसिपी बनाएंगे। इसको हम अच्छे से ढक लेंगे 10-15 मिनट के लिए। उसके बाद आपको दिखाएंगे हम। चलिए अपना डो देखते हैं रेडी हुआ है कि नहीं है। देखिए हमारा डो बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। तो इसको हम बनाना स्टार्ट करेंगे अपना रेसिपी। छोटे ऐसे गोल बना लेंगे ऐसे। उसके बाद इसको हम बनाएंगे। हमारा कढ़ाई गर्म हो चुका है। इसको हम ऐसे गोल कर लेंगे और यहाँ पे हम इसको हम अच्छे से ऐसे बेल लेंगे। ऐसे प्रेस करके बना सकते हैं। तो हम साइड से ऐसे कट कर लेंगे जो एक्स्ट्रा है, ऐसे कर लेंगे। इसको हम बीच में, आप किसी भी शेप में दे सकते हैं। इसको हम फिर ऐसे कर लेंगे। ऐसे ही हम सारे को बना लेंगे। को मैंने ऐसे कट कर लिया है, आप किसी भी शेप में कर सकते हैं। अब इसको हम फ्राई करेंगे। हमारा रिफाइन गर्म हो चुका है। इसमें हम एक एक करके इसको डालेंगे। गैस को हम धीमा रखेंगे।
क्योंकि ज़्यादा तेज करने पर अच्छे से पकेगा नहीं। इसको हम कम आंच पे इसको हम पलट लेंगे। एक तरफ से हमारा हो चुका है, सारे को हम ऐसे ही पलट लेंगे। बहुत ही मतलब वो होता है। चलिए अब हमारा फ्राई हो चुका है गोल्डन ब्राउन। अब इसको हम निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा हुआ है। आप एक बार बनाइएगा, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और बहुत ही मतलब सिंपल तरीके से बनता है। अब इसको हम एक एक करके प्लेट में निकाल लेंगे। अब हमारा बनके तैयार हो चुका है, बहुत ही अच्छा बना है। देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, बहुत ही अच्छा है। इतना सॉफ्ट है कि अपने आप ही ये टूट जा रहा है, बहुत ही अच्छा लगेगा। अब एक बार बनाइएगा ज़रूर, बहुत ही सिंपल डिश है।